वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। इतना टाइम हो गया था वीडियो नहीं बना रहा था। एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा मसरूफियात हो गई थी ईद से पहले रमज़ान शरीफ में हर किसी को पता है कि जो है स्केजूल बहुत ज़्यादा बिजी हो जाता है कि सुबह मतलब जल्दी से उठना, रोज़ा रखना, फिर उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट करना, फिर सुबह जॉब पे जाना, फिर उसके बाद जो है शाम को आके फिर अपना जो है फिर रोज़े की मतलब तैयारी करना, फिर रात को तरावी वगैरह। तो इस वजह से जो है वो काफ़ी बिजी चल रहा था स्केजूल रमज़ान शरीफ में। तो अभी जो है फाइनली मैं थोड़ा सा टाइम निकाल रहा हूँ वीडियो के लिए। तो एक क्विक अपडेट देनी थी कि मेरे पास पहले गाड़ी थी होंडा अकॉर्ड 1996। अभी मैंने कल ही ये गाड़ी लिया। होंडा सिविक है ये, हमारे पाकिस्तान में इसको होंडा सिविक रिबॉर्न भी कहते हैं। तो ये इसकी करंट कंडीशन है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छी डील मिल रही थी। मेरा था गाड़ी चेंज करने का, क्योंकि होंडा अकॉर्ड का जो है ना वो इंजन था 2.2 लीटर और फ्यूल एफिशिएंट बिल्कुल भी नहीं थी, मतलब 8 से 10 देती थी अगर मैं नॉर्मल फुट से चलाता हूँ तो मेरा था कि कोई मैं होंडा जैज़ वगैरह या हैचबैक में मतलब होंडे की i30 ले लूँ। लेकिन ये जो है मुझे अच्छी डील मिल रही थी। इसमें हैं कॉस्मेटिक्स डैमेजेस हैं, मतलब ये यहाँ से पेंट उतरा हुआ है और ये हेडलाइट्स भी थोड़ी सी लग रही हैं फॉगी। और इसके अलावा ये मिरर पे को भी उसने एडजस्ट किया हुआ था, मिरर को भी टेप किया हुआ है। तो आई एम नॉट श्योर कि इसका क्या होने वाला है। और इसके अलावा कॉस्मेटिक्स छोटे मोटे डैमेजेस थे इसके, ये भी है। और इसके अलावा ये पेंट थोड़ा सा डैमेज है इसका। और मुझे सो फार यही नज़र आया है इसमें जो डैमेजेस है। लेकिन जो प्राइस मुझे मिल रही थी तो उसके हिसाब से ये जो छोटे मोटे डैमेजेस थे वो नहीं मतलब कि एडजस्ट हो सकते हैं इसमें। और मुझे मैनुअल का शौक़ था लेने का, तो होंडा जैज़ भी मैं मैनुअल में ही देख रहा था, तो ये भी मुझे मैनुअल में ही मुझे मिल रही थी। तो और यहाँ पे मैनुअल गाड़ियाँ जो हैं वो ऑटोमेटिक से रिलेटिवली जो है वो सस्ती हैं। तो इंटीरियर में मुझे कहीं एक स्क्रैच भी नहीं नज़र आया इसका। तो इंटीरियर बहुत ही क्लीन था। और ये 2009 मॉडल है तो एज भी इसकी कम है, तो इस वजह से है जो इसमें डैमेजेस जो हैं वो ऑब्वियसली कम ही होंगे। तो अब मैं इसकी मतलब कि इसको एक वॉश करने लगा था, मैंने वैक्यूम कर लिया हुआ है। तो अभी मैंने इसको जो है हमारे पास वो पड़ी हुई है, प्रेशर गन पड़ी हुई है, लेकिन उसमें वो नहीं है, वो जो शैम्पू वाली गन होती है वो नहीं है। लेकिन शैम्पू के लिए मैं कोई और चीज़ यूज़ करूँगा, मतलब हमारा देसी तरीके ही इस्तेमाल करूँगा। लेकिन जो है हमारे पास प्रेशर गन जो है वो पड़ी हुई है। यार मैं इसको करने लगा था, हमारे घर में ये एक ही टैप है जो आउटडोर है, तो इसको मैंने लेके जाना है यहाँ पे, तो वहाँ पे लेके जाना था। तो मेरे पास ना ये एक पाइप है जो पहुँच नहीं रहा था, ये वाला ग्रीन वाला, लाइट ग्रीन वाला। तो मुझे ये इसकी ज़रूरत थी, ये एक तरह की है सॉकेट। साजिद होल्ड करना फोन, साजिद तो मेरी हेल्प करेगा मोबाइल होल्ड करने में। तो इसको इस तरह से कनेक्ट करते हैं। ये एक लग गया इधर, तो अब इसका मेल है तो ये इस मेल में ऐसे लग जाएगा। तो अब जो है वो इनफ है। वैसे ये हम यूज़ करते हैं, वैसे ये मुझे कहीं से मिला नहीं है तो मैंने उसका उतारा है। तो अब इसको हम यूज़ करते हैं इसको लॉन वगैरह को पानी वगैरह देने के लिए। तो लेकिन अब मैं प्रेशर गन यूज़ करूँगा वॉशिंग के लिए, तो ऑब्वियसली वो प्रेशर गन पड़ी है इसको।
फाइनली मैंने ये वाशिंग पाउडर यूज़ किया और ये जो लिक्विड है ये बन गया मेरे पास। ना ही मैं पहले बताया था कि हमारे पास जो गन है इसके वो सोप गन नहीं है हमारे पास, और इसके अलावा जो है हमारे पास जो है वो इसके लिए शैम्पू भी नहीं है गाड़ी वाला। तो मैंने यूज़ किया है वाशिंग पाउडर। तो आई थिंक इससे जो है वो काम चल जाना चाहिए। आई थिंक यही था। तो ऑलमोस्ट एक्सटीरियर जो है वो क्लीन हो गया है। अब मैं थोड़ा सा इंटीरियर को देखता हूँ। वहाँ पे इंटीरियर जो है वो क्लीन है, लेकिन उस पर थोड़ी सी डस्टिंग करनी हुई है, क्योंकि जो पिछला ऑनर था उसने जो है गाड़ी का बिल्कुल भी अंदर नहीं। तो अब इंटीरियर पे चलें। इसके लिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ, ये ऑल पर्पस क्लीनर टाइप है जो लेदर और विनाइल सर्फेस के लिए होता है, और साथ में एक मैं माइक्रोफाइबर यूज़ करूँगा इंटीरियर के लिए।